लिखा है यह पत्र किरण ने अपने मित्र हर्ष को लिखा है पत्र लिखने वाले का पता क्या है? तो जवाब शेरी गांव मेसपुरा तहसील भाभर जिला बनासकाठा त्रीजों पत्र में क्या वर्णन किया है पत्र में भारतीय नागरिकों की अपने कर्तव्यों के प्रति લાપરવાહી ઓર સરકાર પ્રતિ ઉિક વર્ણન ક્યા ગયા હૈ પ્રશ્ન ચાર પત્ર કે અંતરણ ને હર્ષ કે પરિવારજનો કો જવાબ આવશે પત્ર કે અંત ને કિરણ હર્ષ કે પરિવારજનો કો પ્રણામ કહા વિડીયો આગળ વધારતા પહેલા આપણે આપણી એપ્લિકેશનની માહિતી લઈ લઈએ

અને કોઈપણ વિષય પર ક્લિક કરતા તેમના પાઠ જોવા મળશે અને તેના પાઠ પર ક્લિક કરતા પાઠની સમજૂતી સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન સ્વાધ્યાન પોથી સોલ્યુશન અભ્યાસ સોલ્યુશન અને ગાલા સ્વાધ્યાય પોથીના સોલ્યુશન જોવા મળશે વિડિયોને આગળ વધારતા પ્રશ્ન બે નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે મૌખિક ઉત્તર બીજી તેમાં પહેલું હમ દુસરે દેશો મેં ઉનકે कायदे कानून का पालन करते हैं, लेकिन अपने देश में क्यों नहीं तो जवाब आवश्यक हम में अपने राष्ट्र के प्रति गर्व और सम्मान की पर्याप्त भावना नहीं है हम अपने देश की व्यवस्था को उचित महत्व नहीं देते हमारे यहाँ का शासन भी सख्ती के काम नहीं लेता दूसरे देश अपने देश की व्यवस्था को बनाए रखना चाहते हैं वे उसमें गर्व महसूस करते हैं हम भी उनसे प्रभावित होते हैं, इसलिए हम दूसरे देशों में उनके कायदे कानून का पालन करते हैं, लेकिन अपने देश में नहीं प्रश्न बे हमारे देश की स्वच्छता की जिम्मेदारी किसकी है हमारे देश की स्वच्छता की जिम्मेदारी स्थानीय प्रशासन अर्थात ग्राम पंचायतों और नगर पालिका एवं की है त्रीजो हमारे देश के विकास में कौन कौन सी समस्याएं बाधक है हमारे देशवासी अपने कायदे कानूनों का चुस्ती से पालन नहीं करते कुछ लोग हर खराबी के लिए सरकार को दोष देते हैं। वे अपने राष्ट्रीय कर्तव्य कर्तव्यभिमान में रुचि नहीं लेते अधिकारी लोग भ्रष्टाचार में ही नहीं, नहीं चकते ये सारी समस्याएं हमारे देश के विकास में बाधक है प्रश्न चार देश के प्रति हमारा क्या फर्ज है देश के प्रति हमारा फर्ज है कि हम अपने यहाँ के कायदे कानून का पालन करें देश की व्यवस्था हम ऐसी बनाए जिस पर हम गर्व हो हम सरकार और स्थानीय प्रशासन को उनके कार्यों में सहयोग दें हम ऐसा कोई भी कार्य न करें जिससे देश की प्रतिष्ठा पर जाए प्रश्न त्रन शब्दों को उचित क्रम में रखकर अर्थपूर्ण वाक्य बनाइए में सफाई खुदाई है तो जवाब सफाई में खुदाई है बीजो मेरा महान भारत जवाब मेरा भारत महान त्रीजो लेना और दहेज पाप देना है जवाब दहेज लेना और देना पाप है चौथो आदर्श भारत को आओ बनाए मिलकर राष्ट्र जवाब आओ मिलकर भारत को आदर्श राष्ट्र बनाए प्रश्न चार ऐसे व्यवहार की चर्चा कीजिए जिससे हम देश में अव्यवस्था खड़ी करते हैं एवं देश के विकास में बाधा डालते हैं जवाब आशे हमारे देश में कभी कभी सांप्रदायिक दंगे भड़क उठते हैं इसी तरह भाषावाद फोर्ड करते हैं। सरकारी संपत्ति की बहुत हानि होती है ऐसा बर्ताव देश में अव्यवस्थापन खड़ी करता है अशांति के कारण देश के विकास में बाधा पड़ती है प्रश्न पांच दहेज का दूषण इस विषय पर कारण सहित अपना मत दीजिए। जवाब आवश्यक दहेज की प्रथा समाज के लिए अभिशाप बन है दहेज के कारण योग्य शिक्षित कन्याओं को उचित समय पर विवाह नहीं हो पाता यदि विवाह हो भी जाता है तो दहेज न लाने अथवा कम लाने के कारण नई वधु को ताने और व्यंग्य सुनने पड़ते हैं। इतना ही नहीं उसे शारीरिक और मानसिक यातना भी दी जाती है कुछ दहेज लोभी तो वधु को आत्महत्या के लिए मजबूत कर देते हैं या जला भी देते हैं, जिस के कारण ऐसे दर्दनाक और शर्मनाक कांड होते हैं, वह सचमुच समाज का दूषण है उसका कभी समर्थन नहीं किया जा सकता प्रश्न छ हम स्वयं कैसे अपने कर्तव्य का पालन करके आदर्श नागरिक बन सकते हैं एवं भारत को आदर्श राष्ट्र बनाने के योगदान में दे सकते हैं। इस विषय पर दिए गए આધાર અપને મિત્ર કોનેતા સોળ જુલાઈ બે હજાર બાર પ્રિય મિત્ર નિલેશ સપ્રેમ નમસ્તે તો આ બનશે જ્ઞાન સંબોધન અને નમસ્કાર तुम्हारा पत्र मिला तुमने आदर्श देश प्रेमी नागरिक के बारे में जानने की इच्छा प्रकट की है इस बारे में पत्र में अपने विचार प्रकट कर रहा हूँ मैं इससे अपने विचार प्रकट कर रहा हूँ पत्र लिखने का कारण आदर्श नागरिक को अपने देश के कायदे कानून का पालन करना चाहिए अपने यहाँ की पंचायत या नगर पालिका को उसके कामों में सहयोग देना चाहिए सार्वजनिक स्थानों पर गंदगी नहीं करनी चाहिए देश के सभी धर्मों और भाषाओं का सम्मान करना चाहिए चुनाव के समय अपने आसपास के नागरिकों को मतदान के लिए प्रेरित करना चाहिए बाढ़, भूकंप अकाल के समय पीड़ित लोगों की हर संभव सहायता करनी चाहिए सरकार की किसी नीति या कानून का विरोध करना हो तो शांतिपूर्वक करना चाहिए दहेज जैसे रिवाजों का विरोध करना चाहिए मेरे विचार इस तरह का आचरण कर रहे नागरिक बन सकते हैं और देश के विकास में अपना योगदान दे सकते हैं। तो आ पत्र विषय वस्तु मेरी माताजी अब बिल्कुल स्वस्थ है राजीव भली भांति पढ़ाई कर रहा है मुन्नी तुम्हें बहुत याद करती है आवश्यक अन्य समाचार તુમ્હા પરિવાર મેં બડો કો પ્રણામ ઓર છોટો કો પ્યાર તુમારા મિત્ર સંજય ઠક્કર આ મન સંબંધ અને નામ થેન્ક યુ